Bismillahir Rahmanir Rahim. In this lecture, we are going to discuss about mites and their control. Mites kya hai, what kind of disease do they cause, and how can we control these organisms. Helminth parasites ke baad jo hai, humare paas mites and ticks and their control. Ye aapke topics hai next jo isme included hai. माइट्स और टिक्स ये दो एसोसिएटेड आर्थ्रोपोड के मेंबर्स आपको मिलेंगे क्लास अरेक्निडा में, जो यूजुअली एक्टोपैरासाइट्स होते हैं इन मोस्ट केसेस नॉन ह्यूमन मैमल्स, और समटाइम ह्यूमन को भी जो है वो इन्फेक्ट कर रहे होते हैं इनके पैरासाइट्स, इनके जो डिजीज कैरियर्स स्पेशली वो ट्रांसफर होते हैं ह्यूमन तक भी. टिक्स दे आर यूजुअली 1 millimeter लॉन्ग एंड कैन बी सीन विद द नेकेड आई. क्लास अरेक्निडा फाइलम आर्थ्रोपोडा में टिक्स देयर हार्ड टिक्स सॉफ्ट टिक्स ये डिफरेंट टाइप्स हैं इनकी. एंड माइट्स दे इंक्लूड डिफरेंट इच माइट्स एंड ट्रॉम्बिक्यूलेट माइट्स. टिक्स आर यूजुअली 1 millimeter लॉन्ग एंड कैन बी सीन विद द नेकेड आई, बट माइट्स दे आर यूजुअली माइक्रोस्कोपिक. टिक्स के हवाले से पहले लिखा जाए दे कैन इंक्रीज इन लेंथ अप टू 3 centimeter आफ्टर फीडिंग. But mites, on the other hand, they are less than 1 millimeter in size and hence they cannot be seen with the naked eye. They are microscopic. Mites जो हैं वो microscopic होती हैं. Further, you can differentiate between ticks and mites. The ticks they are large and macroscopic. Mites, which we are going to discuss today in this lecture, ticks को हम next lecture में पढ़ लेंगे. They are smaller and microscopic. Ticks they are having body with short or no hair. बट माइट्स की बॉडी पे लॉन्ग हेयर जो है वो प्रेजेंट होते हैं, हेयर लाइक प्रोजेक्शंस. टिक्स हैव हाइपोस्टोम एक्सपोज्ड एंड आर्म्ड विद टीथ, हाइपोस्टोम हिडन एंड अनआर्म्ड नो टीथ. ये अभी आप नेक्स्ट इसमें जो है इसके हाइपोस्टोम के हवाले से पोजीशन देख लेंगे माउथ साइड पे. टिक्स दे आर ऑल पैरासिटिक. माइट्स सम आर पैरासिटिक ऑफ प्लांट्स एंड एज वेल एज अदर एनिमल्स. आज हम पढ़ने जा रहे हैं माइट्स के हवाले से. ये जो enlarged view है microscopic, ये mites का है. Class इनकी Arachnida, subclass Acari. And this lecture discuss the non-tick group of the Acari. Non-tick group जो है वो mites आती हैं हमारे पास. It's very large group and it includes many plant, pest, beneficial species as well as external parasites of other arthropods. इसका एक important characteristic ये है, they rapidly develop resistance to chemical insecticides. तो इनको control करना जरा मुश्किल होता है उस हवाले से. Although small, they can typically endure extremely adverse environment, unfavorable condition में भी रह सकते हैं. This is why they sometimes create a condition known as acariasis. Acariasis को आप ये देख सकते हैं human में या दूसरे जो animals हैं उनकी skin पे ये जो rashes से develop करते हैं, they are due to mice. Acariasis एक common disease है, एक common जो है वो इनका effect है. Mites can be distinguished from the sister group or sister class insecta by the following characteristics. कि mites की body में आपको head, thorax से जो है nathostoma and idiosoma. ये abdominal part और जो mouth part है, ये nathostoma, idiosoma, ये दो portion मिलेंगे. Antennae इनमें absent होते हैं और wings भी इनके अंदर absent होंगे. ये फ्लाई भी नहीं कर सकते, जबकि इंसेक्ट्स में मोस्टली यू नो दे हैव विंग्स. और लेग्स के इंसेक्ट्स में 3 pairs होते हैं, जबकि माइट्स के अंदर आप काउंट कर सकते हैं यहाँ पे दे आर हैविंग 4 pairs, 1, 2, 3 and 4. ऑल एरेक्निड्स दे पोजेस ऑलमोस्ट 4 pairs ऑफ लेग्स. मोस्ट ऑफ देम दे आर हैविंग पेरिसिंग और सकिंग माउथ पार्ट्स इनके चैलिसेरे पर्हैप्स ये जो प्रोजेक्शंस बनी होती हैं. ऑल आर डिफरेंट फ्रॉम इंसेक्ट्स एंड मोस्ट आर 8 leg. Except for the first instar, which is 6 legged. First instar इनका 6 legged है, बाकी जो है वो 8 legged है. And all are extremely tiny, they are smaller. Some adults live inside hair follicles and some live inside trachea of insects. कुछ insects की जो है वो trachea में reside कर रहे होंगे, respiratory system of the insects. Only a few specialists are adept at it. बेस्ड मतलब जो इन पे फीड करते हैं बेस्ड ऑन एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी, सीटल पैटर्न
माउथ पार्ट्स एंड रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स की बेस पे इनकी फर्दर क्लासिफिकेशन या आइडेंटिफिकेशन होती है। एकेरियासिस इसकी कॉमन जो है वो डिजीज है जो ये कॉज करते हैं, भी आप इसकी पिक्चर्स भी देख लेते हैं, दोबारा देख लेते हैं। एलर्जीज कॉज करते हैं पर एक्सट्रीमली कॉमन है ये एलर्जीज जो है वो। और डर्मेटाइटिस स्किन की ये भी इंफेक्शन है, ये भी माइट्स की वजह से होती है। स्किन इन्वेडिंग माइट्स फोलिकल सार्कोप्स और डिजीज ट्रांसमिशन में डिफरेंट टाइप्स के जर्म्स डिजीजेस वो ट्रांसमिशन में हेल्प कर सकते हैं। साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स कॉज कर सकते हैं, ये जो है वो एकेरियासिस की डिजीज है। और डर्मेटाइटिस ये भी स्किन की इंफेक्शन है जो कि माइट्स कॉज कर रही होंगी। फिर एलर्जीज इन हाउस डस्ट माइट्स का जिक्र है कि जनरली ये एलर्जीज में बड़ा कॉमन है। कॉमन एलर्जी का जो सोर्स है वो ये डस्ट माइट्स होती हैं, हाउस डस्ट माइट्स जो कि एलर्जीज कॉज करती हैं। हाउस डस्ट माइट्स एक्सट्रीमली कॉमन एंड प्रोलिफिक, यानी बड़ी तेजी से ये रिप्रोड्यूस करती हैं, फैलती हैं। बॉडी फ्रेगमेंट्स एंड फीकल मटेरियल इनके जो है वो एलर्जन है। इसके अलावा मेनी प्रोडक्ट्स सर्विसेज आर अवेलेबल फॉर देयर कंट्रोल, बट इट इज नॉट एन इजी प्रोसेस टू कंट्रोल देम। सिगर्स एंड डर्मेटाइटिस, ये जो माइट्स की फैमिली बताई, दे पियर्स द स्किन, सक द फ्लूइड फ्रॉम द स्किन एंड ओनली द फर्स्ट इंस्टार लार्वे फीड ऑन ह्यूमन, अदर स्टेडिया आर प्रेडेटर्स। इन आवर एरिया मोस्ट कॉमन इन लेट स्प्रिंग अर्ली समर, ये वैसे डिफरेंट एरिया वाइज जो है वो वेरी करेगा, स्पेशली डिपेंडिंग अपॉन द एनवायरमेंटल कंडीशन, स्पेशली कॉमन नियर फ्लावर बेड्स। स्किन इनवेडिंग फॉलिकल माइट्स, ये भी एक टाइप है इनकी। डेमोडेक्स, ये स्पीशीज है माइट्स की, हो स्पेसिफिक है, मोस्ट कॉमन ह्यूमन स्पीशीज आर डेमोडेक्स फॉलिक्युलरम एंड ब्रेविस। ये जो है हेयर फॉलिकल की बेस पे यूजली रह रहे होते हैं, स्पेशली ऑन द फेस एंड स्पेशली ऑन द इन द आई लैशेस, वहां पे कॉमन होते हैं। इनकी इंसिडेंस ओल्डर एज में बढ़ सकती है विद द पैसेज ऑफ टाइम, विद द पासिंग एज ये ज्यादा हो जाती है। और स्किन इनवेडिंग जो सार्कोप्स हैं, इस ह्यूमन स्कैबीज माइट, ये बड़ी कॉमन है हमारे यहाँ इंडिया पाकिस्तान में, ये भी स्कैबीज स्किन इन्फेक्शन के हवाले से जो कॉज करती है। और जो रिलेटिवली ओल्डर पीपल है उनके अंदर ये इन्फेक्शन ज्यादा जो है वो स्प्रेड करती है। ऑल्सो कॉज मैनी मैंगी इन मैनी एनिमल्स, ये भी एक डिजीज है एनिमल के स्किन के हवाले से जो मैंशन किए इन्होंने। क्लिनिकल फॉर्म्स ऑफ स्कैबीज क्या है, पेपिलर, बोलस, नोड्यूलर, क्रस्टेड, के इनकी अपियरेंस फॉर्म जो है वो वेरी कर सकती है, पेपिले की फॉर्म में, नोड्यूल्स की फॉर्म में, या क्रस्टेड जो लेयर है स्किन की वो कॉज कर सकती है, जैसे क्रस्ट या जो स्किन की रफनेस है, रैशेज जो स्किन के ऊपर अपेयर होते हैं, ये कॉमन स्कैबीज है, मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम है जो ये कॉज करते हैं। प्रूरिटिक रैश, यानी इचिंग होती है इस रैश के ऊपर, और प्रॉब्लमेटिक कंडीशन है ये भी। फिर ये बोलस स्कैबीज एक कंडीशन आप देख रहे हैं, ये भी इन्हीं की वजह से, माइट्स की वजह से ये प्रॉब्लम है स्कैबीज की फॉर्म, बोलस फॉर्म में। और ये देख रहे हैं आप नोड्यूलर, नोड्यूल्स की फॉर्म में जो स्कैबीज होती है उसको दिखाया गया यहाँ पे। फिर क्रस्टेड और नॉर्वेनियन और क्रस्टेड स्कैबीज, जो क्रस्ट से डिवेलप हो जाएगी आपके लिए, ये सरफेस को आप देख सकते हैं, इस तरह की स्कैबीज भी है। ये स्कैबीज की डिफरेंट फॉर्म है जो माइट्स की वजह से क्रिएट होती है। मैंगी, जो हम डिजीज की बात कर रहे थे, इज अ बिगर वेट प्रॉब्लम, ये वेटरनरी प्रॉब्लम है, डोमेस्टिक मैंगी, वेट मैंगी, कॉज्ड बाय फॉलिकल माइट्स, होस्ट लूजेस कंट्रोल बिकॉज ऑफ अनदर प्रॉब्लम, नॉट नॉर्मली कंटेजियस। ये डॉग्स में जो है वो नॉर्मली यहाँ पे पिक्चर में शो किया गया है। फिर सार्कोप्टिक, कॉज बाय सार्कोप्स माइट्स एंड हाईली कंटेजियस, ये कंटेजियस फॉर्म दिखाई इसमें, दूसरी नॉन कंटेजियस फॉर्म है। पैथोजेंस ट्रांसमिटेड बाय माइट्स, दे आर रिकेट्स, सियालपॉक्स, ट्रांसमिटेड बाय हाउस माउस माइट, स्पॉटेड फीवर रिकेट्सिया, पेप्यूल ड्राइज बिकम स्कैब, और जेनरिक सिस्टेमिक सिम्टम्स जिसमें जो अपेयर होती हैं। फिर स्क्रब टाइफस है, इसकी भी जो जर्म्स हैं सिगर्स स्पीशीज के हवाले से वो इसमें इसके थ्रू ट्रांसफर हो रहे होते हैं। स्पिनोसेंस फॉर डिप्ट्रा कंट्रोल, एक बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट के तौर पे इनको
जो फ्लाइज होती हैं, हाउस फ्लाइज, उनके कंट्रोल के लिए यूज किया जा सकता है, एग्रीकल्चर में यूज किया जा सकता है, लार्वल साइट्स, जो लार्वी साइट्स हैं, लार्वल फॉर्म्स, उनको किल करने के लिए, और इनको क्लासिफाई किया गया एज रिड्यूस्ड रिस्क एज कंपेयर टू द अदर पेस्टिसाइड्स। इनमें जो लार्वी साइट्स हैं, इंसेक्ट ग्रोथ रेगुलेटर्स, इसमें मेथोक्रेन है, इज द मोस्ट कॉमन। एडवांटेजेस के हार्मलेस टू द नॉन इंसेक्ट, इनएक्सपेंसिव, रैपिड एक्टिंग, ये केमिकल्स कंट्रोल में आ जाएगा, केमिकल कंट्रोल के हवाले से आप मेंशन कर सकते हैं। फिर बायोलॉजिकल कंट्रोल में कुछ माइक्रोबियल एजेंट्स हैं, बैक्टीरिया वगैरह, जिनको यूज किया जा सकता है इनको कंट्रोल करने के लिए। बेसिलस की कुछ फॉर्म्स हैं, थ्रोइनजेनेसिस बीटी फॉर्म, ये ट्रांसजेनिक फॉर्म है बैक्टीरिया की, और बेसिलस स्फेरिकस, इनको बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट्स के तौर पर माइट्स के कंट्रोल के लिए यूज किया जा सकता है। एडवांटेजेस में नॉन टारगेट सेफ्टी कंट्रोल फॉर 30+ डेज, डिसएडवांटेजेस में शॉर्ट विंडो ऑफ ट्रीटमेंट अपॉर्चुनिटी, मे हैव डिसएग्रीबल ऑर्डर और अपीयरेंस। एग्जांपल्स में आ जाएगा मॉस्किटो डंक्स, मॉस्किटो क्विक किल ग्रेन्यूल्स और वेक्टोलेक्स, ये डिफरेंट फॉर्म्स हैं इसकी जो इसको कंट्रोल करने में हेल्प करेंगी, असिस्ट करेंगी। फिजिकल स्मूथनिंग एजेंट्स, उसमें सफोकेट्स हैं मॉस्किटो के हवाले से, एडवांटेजेस, ये पीपे और ओविपोजिटिंग अडल्ट्स, उनको कंट्रोल करने में हेल्प करेंगे। कैन बी यूज टू ट्रीट वेरी लार्ज एरियाज, ऑयल फिल्म बनाते हैं सब सरफेस वॉल में, और एग्जांपल्स इसमें गोल्डन बियर, बीवीए या एनी टाइप के केमिकल्स हैं जो कि यूज हो सकते हैं। तो केमिकल कंट्रोल जरूरी नहीं कि यही लिखें जो आपके टेक्स्ट में इसके अलावा दिए हों, वो भी आप केमिकल कंट्रोल के तौर पर उसको